हिमालय पर्वत की श्रृंखलाएं हमारे देश की सुंदरता को खूब बढ़ाती है और ये हमारे लिए गर्व की बात है। इन्हें देखने की इच्छा सबकी होती है, लेकिन इस पर्वत की ऊंची ऊंची चोटियों को खतरनाक ट्रैकिंग के जरिए ही देखा जा सकता है। कोई चाहे कि हवाई जहाज में चढ़कर इसे देखे तो ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि हिमालय के ऊपर से कोई भी एरोप्लेन नहीं उड़ता है। आज हम आपको इसके पीछे कुछ वैज्ञानिक वजह और गजब की जानकारी देंगे। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हिमालय पर्वत समुद्र तल से बहुत ज्यादा ऊंचाई पर है। इसकी चोटियां 23,000 फीट और उससे भी ज्यादा ऊंची है, जिसकी वजह से हवा काफी पतली हो जाती है और ऑक्सीजन का स्तर घट जाता है। एरोप्लेन समुद्र तल से 30 से 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ते हैं। ऐसे में उनके लिए हिमालय की ऊंचाई पर उड़ान भरना खतरनाक हो सकता है। एरोप्लेन में इमरजेंसी के दौरान 20 से 25 मिनट की ऑक्सीजन होती है और एरोप्लेन को 8 से 10,000 फीट नीचे आने के लिए इतना वक्त नहीं होता है।